गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम मोनिका। ओके, तो मेरा आज का वीडियो बहुत अलग है। अलग इन द सेंस, अभी कभी भी वेदर चेंज हो जाए तो इंसान को सर्दी या खांसी होती है। ओके, तो इस सब में ना मुंबई का पब्लिक थोड़ा अलग है। मतलब इनको है ना, टेम्परेचर अगर 20 के नीचे गया तो मुंबई का पब्लिक ऐसे बिहेव करता है। देखो, गॉड क्या ठंडी है। ओह, लगता है बर्फ गिरने वाली है। तो आपने देखा कि मुंबई का इसका हालत क्या है। ओके, तो जोक्स अपार्ट, मुझे यही बोलना है कि कभी भी वेदर चेंज हो जाए तो आपको सर्दी तो होनी ही है बाय डिफॉल्ट। और सर्दी होने तो उसके साथ आछी ये भी होता ही है। तो मेरा आज का वीडियो है टाइप्स ऑफ स्नीजर्स। तो मैंने एक्चुअली बहुत लोगों को ऑब्जर्व किया है और मैं उसमें से कुछ टाइप्स आपको दिखाने वाली हूँ। बिकॉज दिस इज नेचुरल, ये सुसु के जैसे कभी भी आ सकता है। चलो देखते हैं। ओके, सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मुझे एक चीज़ क्लियर करनी है, दैट इज़ प्लीज़ नोट कि मैं बीमार नहीं हूँ, ना मुझे कोई कोरोना के सिम्टम्स है। दिस इज़ जस्ट अ फन वीडियो, जस्ट अ फन वीडियो, ताकि आप थोड़ा अपने बिजी स्केड्यूल में से थोड़ा हंस दे, थोड़ा एंटरटेन हो जाए। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। टाइप 1 है लाउड स्पीकर। ओके, तो लाउड स्पीकर मतलब ये लोग को है ना कुछ लेना देना नहीं कि आजू बाजू में क्या है, क्या हो रहा है, कहाँ बैठे हैं, कुछ नहीं कुछ नहीं। इनको आया है तो बस खुल के आज करना है। मैं दिखाती हूँ आपको कैसे। अरे सुनना, ये डाउट बताना जरा। एक मिनट एक मिनट। मम्मी, इसका ऐसे हो गया कि मौसम मस्ताना, बाजू में कोई नस्ताना। ओके, सो मूविंग अहेड, टाइप 2 है टॉकिंग वाइल स्नीजिंग। मतलब मुझे इन लोगों को समझ में नहीं आता है कि मतलब यार तुम लोग एक तो पहले छींक लो, नहीं तो बात कर लो, नहीं तो पता नहीं यार, मतलब मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ, आप लोग खुद ही देख लो। हद ही हो गई। अच्छा, एक्सक्यूज मी, सॉरी, गॉड ब्लेस मी। अरे पागल औरत, हमको तो कुछ बोलने दे, सब खुद ही बोले जा रही है। ओके, सो हमारा टाइप 3 है अतरंगी अलग। मुझे नहीं पता मैं इस टाइप को क्या नाम दूँ, क्योंकि ये मेरी फ्रेंड है ना, हम लोग जब 10th स्टैंडर्ड में थे हिस्ट्री क्लास में, तब मेरे बाजू में उसने ऐसे स्नीज किया था। आप लोग देखो। व्हाट। ओके, सो हमारा टाइप 4 है तपकीर वाली आछी। तपकीर मतलब जिनको कंटिन्यूएशन में 3 4 आ जाती है। मुझे ये लोग भी बहुत कॉमेडी लगते हैं कि भाई ब्रेक तो लगा। क्या है ये इतने में। अच्छे, अच्छे, अच्छे। अरे रुको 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 जरा, आराम से। तो हमारा टाइप 5 है सोफेस्टिकेटेड स्नीजर्स। जी हाँ, सोफेस्टिकेटेड। सोफेस्टिकेटेड बोलने के बाद आपके दिमाग में वही आया होगा, अमीर लोग, इनके चोचले। हाँ हाँ, वही लोग। इनको पता नहीं ये नेचुरल चीज़ जो बाहर आती है ऐसे, इसको नॉर्मली जोर से करने में क्या प्रॉब्लम है, उसमें भी ओवर एक्टिंग मेरे जैसे। देखो। ओह, हाय मिसेस मल्होत्रा, आप कैसी है। ओह एक्सक्यूज मी, हाँ। Oh, I'm really sorry, Miss Malhotra. क्या coming to the last type, type 6. तो ये मैं एक्चुअली नेबर वाली आंटी का स्नीज करने का स्टाइल मैं आपको दिखाने वाली हूँ, जो कि मैंने बहुत पहले ऑब्जर्व किया था। एंड दिस वन इज़ माय फेवरेट। आप लोग देखो।
हेलो बेटा, ज़रा मम्मी को बोलना पड़ोस वाली आंटी को शक्कर चाहिए, थोड़ा शक्कर देना। हाँ हाँ, ज़रा शक्कर देने को बोल। और क्या है बेटा, दिन भर घर में ही पड़ा रहता है, वैतक नहीं आता है क्या? आता रहेगा ना? तो ऐसा डोका फोड़ने का जाके भिंती पे। डोका वैसे भी तो खाली है। सॉरी सॉरी बेटा, मम्मी को बोल शक्कर नहीं चाहिए। सो दैट्स इट फ्रॉम माय वीडियो। और हाँ, आंटी को शक्कर नहीं दिया मेरी मम्मी ने, क्योंकि अभी पता है आपको, कोई छीकेगा तो कितना प्रॉब्लम है। इसलिए आंटी तो बिना शक्कर के ही चली गई। ओके, सो दैट्स इट फ्रॉम माय वीडियो। मज़ा आया ना? मज़ा आया ना? मुझे पता है आपको मज़ा आया होगा तो गिव इट अ लाइक करो और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो यार। और इनमें से कोई अच्छी देख के आपको किसी की याद आई हो तो उसको भी भेज देना। मेक श्योर दैट यू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड ऑल्सो डोंट मिस माई संडे वीडियो। मैंने ये संडे को तू ही तू किया था। सो इफ यू हैवेंट वॉच इट, गो वॉच इट एंड स्टे सेफ, टेक केयर, लव यू ऑल, बाय बाय।